अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बताएंगे कि अपनी वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट कैसे लगाते हैं। पहले ये सुनें। इस तरह आप भी साउंड इफ़ेक्ट लगा सकते हैं अपनी वीडियो में। जो वीडियो आप यूट्यूब पर अपलोड करते हो, किसी भी सोशल मीडिया पर अपलोड करते हो, जहाँ पर आपका पेज बना हुआ है या चैनल क्रिएट किया है आपने, तो आपने कैसे डाउनलोड करना है ये साउंड इफ़ेक्ट मैं आपको बताऊंगा। ये वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। 3 मिनट की वीडियो है, आपने ये ज़रा सी स्किप भी मत करें यहाँ से। अगर आप स्किप करेंगे तो आपको डाउनलोड का भी पता नहीं चलेगा कि डाउनलोड कैसे करना है और कैसे आपने जो वीडियो एडिटिंग में अपने ऐप में कैसे आता है। तो मुकम्मल ये वीडियो इसलिए बने है कि किसी भी भाई को टेंशन ना हो, ना ही कोई प्रॉब्लम का सामना करना पड़े। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है कि आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। सबसे पहले अपने गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आपने जो मैंने इंटर किया यही आपने देखकर अपने गूगल क्रोम सर्च में ये लिखकर इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद आपके सामने कुछ नेक्स्ट पेज इस तरह आ जाएगा। पेज आने के बाद आपको जो नज़र आ रहे हैं मेरी मोबाइल की स्क्रीन पर, जो रेड, ग्रीन, येलो जो भी ये टिके नज़र आ रहे हैं, यहाँ से अपना साउंड इफ़ेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये मुकम्मल यहाँ से 2 GB का है। यहाँ से आपने कैसे डाउनलोड करना है ये भी आपको लास्ट में बताऊँगा। सबसे पहले आपने करना है कि यहाँ से जो डाउनलोड का ऑप्शन है वो यहाँ से नहीं दिया इन्होंने, मुकम्मल ये डाउनलोड नहीं दे रहे। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। आपने नीचे आना है, अपना जो भी अपनी वीडियो के रिलेटेड आपने जो भी साउंड इफ़ेक्ट चाहिए आपको उसको आपने प्रेस करके रखना है। प्रेस करने के बाद आपने जो आपको तीर का निशान नज़र आ रहा है, अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि इसे डाउनलोड कैसे करना है। डाउनलोड करने का तरीका आपको मुकम्मल बताता हूँ। डाउनलोड आपने कहाँ से करना है और कैसे करना है। डाउनलोड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, वही आसान तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद ये आपके फाइल में आ जाएगा। आपने करना क्या है, आपको जो तीर का निशान नज़र आ रहा है और कॉपी पेस्ट का भी नज़र आ रहा है और लाइक भी कर सकते हैं इसको, जो आपको फेवरेट लगे आपने वही सेलेक्ट करके थोड़ा सा प्रेस करना है। उसके बाद आपको जो अच्छा लगे अपने वीडियो के मुताबिक आपने तीर पर निशान लगाना है। उस पर प्रेस करते ही आपको डाउनलोड का निशान मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें।